अरे मम्मा मम्मा आज का मौसम कितना सुहाना है। अरे वाह रोड पे 100 का नोट गिरा, चलो इसे जल्दी से उठा लेता हूँ। मम्मा इधर देखो 100 का नोट गिरा, इसे ले लेता हूँ। नहीं टोमी बेटा दूसरे का गिरा हुआ पैसा नहीं उठाते। मम्मा मुझे प्यास लगी है। ठीक है टोमी बेटा ये लो पानी पी लो। अच्छा ठीक है टोमी बेटा तू यहीं बैठे रहा, मैं अभी कुछ देर में आती हूँ। अरे गर्मी बढ़ गई, चलो जल्दी जल्दी पानी पी लेता हूँ। अरे यार ये 100 का नोट तो उड़ रहा है, चलो जल्दी से इसको उठा कर रख लेता हूँ। चलो जल्दी से इस पैसे को उठाकर अपने कटोरे में रख देता हूँ। अरे यार बैठे बैठे थक गया हूँ, चलो कुछ देर सो जाता हूँ। अरे बाप रे बाप टोमी तुम्हारे पास इतने सारे पैसे कहाँ से आए? अरे मम्मा मुझे नहीं पता, मुझे थकावट हो गई थी इसलिए मैं आराम कर रहा था। रास्ते में आने जाने वाले लोग इस कटोरे में पैसा डाल के जा रहे थे। मम्मा मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था आने जाने वाले लोग मेरे कटोरे में पैसा क्यों डाल के जा रहे हैं। अरे वाह टोमी आज तो तूने अच्छा पैसा कमा के दे दिया, अब तू रोज आके यहाँ आराम करना।